आज हमारे पास आया है गूगल पिक्सल 6 है, जिसका बैटरी बैकअप बिल्कुल भी नहीं दे रहा था। तो आज हम इसका बैटरी रिप्लेस करेंगे। तो चलिए इस मोबाइल को हम सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। इस फोन की बैटरी रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले हमें इसका डिस्प्ले निकालना पड़ेगा, उसके बाद इसकी बैटरी निकलेगी। पुरानी बैटरी निकालने के बाद इसमें हम लगाएंगे डबल टेप और इस पर हम रखेंगे न्यू बैटरी। तो फाइनली अब हमारा बैटरी रिप्लेस हो चुका है और हम इसे ऑन करके देखेंगे तो हमारे फोन की बैटरी रिप्लेस हो चुकी है। अगर आपके भी फोन की बैटरी रिप्लेस करनी है तो मोबाइल ऐप से कांटेक्ट करें।